टेक्निकल शैलेश में आपका स्वागत है दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर कर देना। दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि अपने सिम में रिंगटोन कैसे सेट करें। मतलब दोस्तों आप सिम में जब भी अपना रिंग बजती है तो दोस्तों आपको लगे समझ जाता है कि किसका फ़ोन आया, आपका फ्रेंड का हो, दोस्त का हो, पापा का हो, फैमिली का हो। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, आपको ये देखो दोस्तों मेरा रियलमी का फ़ोन है तो आपका फ़ोन ये होगा ओप्पो का होगा तो वे अलग अलग होता है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आज आपको आसानी से बताऊंगा। तो दोस्तों देखो दोस्तों मैं अभी एक नंबर देता हूँ आपको। देखो दोस्तों ये मेरा एक फ्रेंड का नंबर है। फ्रेंड का नंबर के बाद देखो दोस्तों यहाँ पे आपको ऐसा टच करना है, यहाँ पे 3 लाइन्स पर क्लिक करना है। यहाँ पे ऑप्शन नहीं आ रहा होगा तो नीचे करना है और देखो दोस्तों यहाँ पे मोर पर ही देखो दोस्तों डिफ़ॉल्ट रिंगटोन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद देखो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे रिंगटोन आएंगे दोस्तों, आपको वो चूज़ करनी हो आप कर सकते हैं। ये देखो दोस्तों मैं यहाँ पे चूज़ लोकल रिंगटोन, मतलब अपनी फ़ाइल में वो रिंगटोन है वो चूज़ कर सकता हूँ, ऑडियो फाइल्स। देखो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। देखो दोस्तों यहाँ पे कोई भी क्लिक है तो दोस्तों मैं पहले वाली करता हूँ और यहाँ पे राइट पर क्लिक करता हूँ और देखो दोस्तों मेरी वो रिंगटोन सेट हो चुकी है। तो आप अप्लाई कर सकते हैं। देखो दोस्तों आपके सामने सब कुछ है दोस्तों। देखो दोस्तों तो आप ऐसे कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर कर देना। धन्यवाद दोस्तों।